So hey guys, what's up? I'm Surya and you're watching this video. It's Technical Surya. So guys, आज की हम बात करने वाले हैं टेक्नो के एक नए स्मार्टफोन के बारे में जो कि इंडिया में लॉन्च हो चुका है और आप लोग इस स्मार्टफोन को परचेस जरूर करना चाहिए। क्यों परचेस करना चाहिए और क्या स्पेसिफिकेशन दिए गए और इस स्मार्टफोन में क्या खास है वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। फिलहाल में इस स्मार्टफोन का नाम है टेक्नो कैमन 18 और आप इसे कहाँ से परचेस कर सकते हो वो भी आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। सो वीडियो में लास्ट तक बने रहना एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना। सो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिएगा सबसे पहले बात करते हैं टेक्नो कैमन 18 स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस की। तो शुरुआत करते हैं डिस्प्ले से। तो सबसे पहले तो इस स्मार्टफोन में आपको 6.8 इंच का फुल HD प्लस IPS LCD पैनल वाला डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाता है जो कि 90 Hz रिफ्रेश रेट एंड 550 नीट ब्राइटनेस के साथ आता है। इसके अलावा ये स्मार्टफोन 1:2400 पिक्सल रेजोल्यूशन और 387 PPI के साथ में आता है। तो डिस्प्ले पर देखोगे तो स्मार्टफोन काफ़ी सही है क्योंकि अपने प्राइस रेंज को देखते हुए स्मार्टफोन जो डिस्प्ले में आपको फीचर्स दे रहा है वो काफ़ी अच्छे हैं। अगर चलिए बात करते हैं स्मार्टफोन के मेन स्पेसिफिकेशंस की, जो कि ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 11 पर काम करता है। इसके साथ ही स्मार्टफोन आपको मीडियाटेक हीलियो G88 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा जो कि एक गेमिंग प्रोसेसर के लिए काफ़ी अच्छा आता है। अगर आप गेमिंग करना चाहते हो तो G88 प्रोसेसर काफ़ी अच्छा होता है जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। इसके साथ ही स्मार्टफोन 4GB प्लस 128GB स्टोरेज के साथ आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो आप इसे 4GB प्लस 128GB स्टोरेज के साथ परचेस कर पाओगे। कैमरा कलेक्शन की बात करें तो इस स्मार्टफोन में आपको बैक में ट्रिपल लेयर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा जिसका मेन कैमरा 48 मेगापिक्सल का वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो एंड 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर देखने को मिल जाएगा। जिसका मेन कैमरा है वो आपको 48 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा। बात करते हैं इसके फ्रंट कैमरे की, जो मैंने बोला था कि इसमें खास क्या है, तो इसमें खास दिया गया है इसका फ्रंट कैमरा क्योंकि इस स्मार्टफोन में आपको टेक्नो कैमन 18 स्मार्टफोन में आपको फ्रंट में 48 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाएगा जो कि शायद मेरे को लगता है टेक्नो का ये पहला स्मार्टफोन है जो इतने ज़्यादा मेगापिक्सल के फ्रंट कैमरे के साथ इंडिया में लॉन्च किया गया है। तो फ्रंट कैमरा आपको काफ़ी ज़्यादा कमाल का देखने को मिलेगा और सबसे खास बात यही स्मार्टफोन की है कि इसमें आपको 48 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल रहा है। बैटरी बैकअप की बात करें तो इस स्मार्टफोन में आपको 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाएगी जो कि 18 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ आती है। हाँ, इस बार टेक्नो ने और फीचर्स तो बढ़ा दिए बट बैटरी बैकअप थोड़ा कम कर दिया, वरना टेक्नो कभी ऐसा नहीं करता कि 5000 mAh की बैटरी दी हो। ज़्यादातर टेक्नो 6000 mAh 7000 mAh इसी टाइप की बैटरी बैकअप देता है बट बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है। ठीक है, 5000 mAh की बैटरी है, मतलब फ़ोन काफ़ी भारी भी नहीं रहने वाला है और बैटरी बैकअप काफ़ी ज़्यादा कमाल का है। एंड गाइस अब बात करते हैं स्मार्टफोन के कनेक्टिविटी फीचर्स की। तो ये स्मार्टफोन डुअल सिम 4G वोल्टेज एंड वाईफाई ब्लूटूथ GPS USB टाइप सी पोर्ट एंड 3.5 mm हेडफोन जैक के साथ आता है। साथ ही स्मार्टफोन में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगा जो कि आजकल नॉर्मल हो गया है। हर एक फ़ोन में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने को मिल ही जाएगा, तो इस स्मार्टफोन में भी आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने को मिलेगा। एंड गाइस प्राइस की बात करें तो ये स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च किया गया है जो कि 14,999 रुपये के प्राइस में लॉन्च किया गया है। एंड इसे जब परचेस करोगे तो आपको कुछ डिस्काउंट भी मिलेगा जहाँ पे ये स्मार्टफोन आप लगभग 14 से या 13,000 रुपये के बीच में परचेस कर पाओगे। तो देखिए मेरे को सबसे अच्छा स्मार्टफोन लगा, क्यों लगा, क्योंकि एक तो कम प्राइस में आपको इतने ज़्यादा मेगापिक्सल वाला कैमरा दे रहा है फ्रंट का जो कि लगभग मेरे को लगता है किसी भी स्मार्टफोन में आपको देखने को नहीं मिलेगा। 15 से 20,000 रुपये की रेंज में आपको इतने ज़्यादा मेगापिक्सल का कैमरा वाला फ़ोन मिलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। फिलहाल में आप इसे परचेस कर पाओगे फ्लिपकार्ट पे, बट अभी नहीं, थोड़ा इंतजार करिए 5-6 दिन का, उसके बाद इसकी सेल स्टार्ट हो जाएगी और आप इसे आसानी से परचेस कर पाओगे। फिलहाल में आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना और क्या खास लगा मेरे को ये भी कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप लोगों को अगर कुछ पूछना है मेरे से तो कमेंट कर देना, आपको मैं रिप्लाई जरूर कर देगा। सो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना एंड वीडियो पसंद आए हो तो लाइक जरूर कर देना। सो चलिए आज की वीडियो करते हैं पे डी एंड गाइस आज के लिए बाय बाय।